तो ये जो आए हैं मजदूर काटने के लिए, तो किस हिसाब किताब से हैं? ये दरअसल मुकात नहीं है, लेकिन 4 एक मन खाए थे। ये जी अस्सलाम वालेकुम लियाकत भाई, क्या हाल है? वालेकुम सलाम, क्या हाल है बेटा? ठीक हो? ठीक ठाक हो? बड़े दिनों में मुलाकात हुई है। बस मसरूफियत हमने चलो हो ही गई है। ये हमारे लियाकत भाई हैं, इनके साथ ज़मीन है, ये वाली भी है और परली साइड पे भी जो गंदम को हाथ लगा ना, वो भी इनकी है। तो आज लियाकत भाई के साथ बहुत दिनों के बाद मुलाकात हुई है हमारी। लियाकत भाई किधर होते हैं आजकल आप? इंशाल्लाह इंशाल्लाह और हम भी राशि मुलाकात होगी साडी। अच्छा, पहले तो कितने पहले होंगे? ठेका दिया होता ना, इसलिए नहीं आता है। अच्छा अच्छा। अब इंशाल्लाह रोजाना मुलाकात होती रहेगी। तो 2 एकड़ में आपने मेरे ख्याल से गंदम लगाई है आपने? एकड़ में गंदम है, 1 एकड़ में कमाल है। अच्छा अच्छा। तो ये कौन सी नस्ल का है? ये है 59। अच्छा अच्छा। सीपी 59 नस्ल का है। तो ये पूछना था आपसे कि मामू जान ने जो गमान लगाया ना अपना, तो इसके अंदर ये मकई जो है ना, ये थोड़ी सी उग गई है ये। वो पहले इधर थे ना, वो बीज रखा हुआ था खुश करने के लिए। अच्छा अच्छा। वो उसकी बाकियात पड़ी थी इधर। अच्छा, बाकियात वही हो गई हैं। अच्छा अच्छा। ये तो थोड़ी हुई है। अच्छा ये तो अच्छा। ज्यादा होने थे मेरे हिसाब से, लेकिन अच्छा ठीक थोड़ी हुई। तो एक और बात पूछनी थी कि मामू जान ने ना, क्योंकि जब कमान जो उनकी वो 1.5 एकड़ वाली फसल है ना, तो उसके अंदर कुछ कमांड कम हो गया था, उन्होंने ना दोबारा यानी बीजा फेंका। हाँ, बीजा दोबारा फेंका। लेने लगा तो बहुत अच्छा खूबसूरत हुआ बात देखने हाँ, के बाद। तो आपने भी किया? मैं कल आपने नहीं भी कुछ? मैंने नहीं किया। हाँ, कुछ मेरा जगहों ठीक पे, था। हाँ कुछ जगहों पे है सही वैसे। ठीक था हमारा। यही प्रोग्राम के ये आखिरी दफा, अगली दफा खत्म कर देंगे इसको। अच्छा अच्छा। तो यहाँ पे एक और सवाल था छोटा सा, वैसे आपको मैंने डिस्टर्ब किया वैसे नहीं काफी नहीं दिन कोई नहीं यार, मैं खुशी हुई है। अच्छा काफी दिनों बाद तुम्हें मिला है। अच्छा। अच्छा। तो यहाँ पे रुझान नहीं है हमारे गांव में ना कि लोग सब्जियां लगाएं, क्योंकि लोग ये बड़ी बड़ी फसलें लगाते हैं, साल की फसल हो गई या 6 महीने की फसल हो गई, जैसे गंदम हो गई, मुंजी हो गई, ये जैसे कि मामू जान ने लगाई यहाँ पे ये पकावी मकई। तो सब्जियां लोग नहीं लगाते यहाँ पे, वो ऐसे क्या मसला है? वजह है भाई, ये सारे बाणी वाले जो बंदे ने अक्सर दूध लस्सी नाल गुजारा ज्यादा करेंदे ने, सब्जियां प्रोवाइड करेंदे सालन तो। अच्छा अच्छा। ज्यादा दूध या लस्सी से ये खाना खा लेते हैं, अच्छा अच्छा। उसी से काम चला लेते हैं। तो उसमें बेनिफिट फायदा ज़्यादा नहीं है, फायदा ज्यादा है उसमें मगर मेहनत है उसमें। बाकी जो सब्जियां हैं उस पर खर्चा ज्यादा होता है, लेकिन ये जो जब अपनी सब्जी आ जाती है ना, अच्छा अच्छा। वो सही तरह अच्छी भी नहीं लगती है। अच्छा अच्छा। वो उसकी अहमियत कम हो जाती है सामने ज्यादा देख देख के। अच्छा अच्छा। तो ये भी हो जाता है, लेकिन बहरहाल इतनी ज्यादा है नहीं, अवेयरनेस नहीं है लोगों में। अच्छा अच्छा। और अच्छा, ये जो आपने 2 एकड़ आपके, ये 1 एकड़ इधर? ये 2 एकड़ इधर मेरी है, तो वो हाँ। उधर परले साइड पे है। तो ये जो आए हैं मजदूर काटने के लिए, तो ये किस हिसाब किताब से हैं? ये दरअसल मुकात नहीं है, लेकिन 4 एक मन खाए थे। यानी कि 1 एकड़ की 4 मन कर। फी बंदा ही या सबको? नहीं 1 एकड़ की। अच्छा, वो चाहे एक काटे या सारे 10 काट? मिल के काट ले, 1 एकड़ की मजदूरी 4 मन है। वो 4 मन आपने दे देने हैं। 1 एकड़ की 4 मन मजदूरी। बाकी जो ट्रैक्टर वगैरह का खर्चा जो है वो बाकी आपको? वो अगर थ्रेशर वो उसकी अलग मजदूरी होगी। अच्छा अच्छा। ये काटने की मजदूरी है 4 मन। इस दफ़ा जो मकई का रेट, ये जो गंदम का रेट है, वो तो निकला है तकरीबन 3900 सरकारी रेट है, मगर कहते हैं कि जो सेल हो रही है वो तकरीबन 3200 या 3000 की भी हो रही है। 32-33 पे तो मैंने तो मम्मू जान को मशवरा दिया था कि आप जो है ना अपनी जो गंदम है ना उसको स्टोर कर लें आप। वो कहते हैं यार मगर बेचनी पड़ेगी, क्योंकि आगे भी फसल जो है ना वो काश करनी है। यही तो मसला है ना जमींदार का, वो जी जी। उसमें आगे खर्चा भी करना होता है, इसी मजबूरी से तो वो बेच देता है, उन्हें पौने अच्छा अच्छा। माफिया खरीद लेता है। हाँ, फिर वो स्टोर करके वो अगर आगे इतना जमींदार इतना उसके पास कैपेसिटी हो तो फिर ये खत्म हो जाएंगे साहब माफिया। अच्छा, लेकिन जिम्मेदार छोटे हैं हमारे बेचारे। छोटे हैं, अगली फसल का भी खर्चा करना होता है, पिछला भी पता नहीं उधार देना होता है बकाया हाँ, मसले मसाइल सो होते हैं। होता है। अच्छा अच्छा। लेकिन रखने का भी कोई फायदा नहीं, छटाक नहीं करना चाहिए, गंदम का तो करना ही नहीं चाहिए ना। अच्छा। वैसे हुकूमत के पास काफी गंदम पड़ी है, ये रख भी ले ना तो फिर भी इसका रेट नहीं बढ़ना इधर ही रहना। मसला ये है क्योंकि दरअसल। उधर जो क्योंकि उनके पास काफी गंदम पड़ी है। हाँ, वो उन्होंने खरीद के रखी हुई थी पहले ही। पहले वो हाँ। खरीद इसी वजह से खरीद नहीं रहे। अच्छा अच्छा। हाँ, बस ये छोटे छोटे मसले हैं, जो जिम्मेदार जो बेचारा छोटा सी जिम्मेदार है ना, वो इन चीज़ों से मार खाता है। बस ये सारे अगर वो कुछ खरीद भी लें तो गंदम जो वो बड़े बड़े जिम्मेदार या बड़े बड़े असम्बलियों में बैठे हैं उन्हीं की खरीदी जाएगी 3900 में। बाकी सब छोटे जिम्मेदारों की ये 3200 हाँ, वो सारा कुछ उनका कोटा अपना पूरा हो जाएगा। हाँ, उनका पूरा हो जाएगा उधर से। छोटे जिम्मेदार बिल्कुल पीछे जाएंगे। तो आप, क्योंकि हमारा चैनल भी, हम भी जो चैनल पे जो वीडियोस बनाते हैं वो ज़राअत के मुतालिक ही है,
तो आप अगर हुकूमत को कुछ पैगाम देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं। हुकूमत से तो हम इल्तिजा ही कर सकते हैं कि मेहरबानी करें, खुदा का खौफ करें, हमें जीने दें और हमें जीने का हक दें। ये आप ही कर सकते हैं, अल्लाह ताला की मेहरबानी से। कुछ थोड़े जा मसले मसाइल हल करें, बिजली का रेट कम करें या नहीं। देख रहे हैं जी, अभी तो बिल आने अभी तो अब शुरू कर रहे हैं ना पानी लगाना, गर्मी शुरू हो रही है, ये बिल भी नहीं हमारे से भरे जाएंगे। ये मसले मसाइल हैं। अपील तो यही है हुकूमत से कि कोई मेहरबानी करे, कोई बिल में रिलीफ दें, कोई गंदम का कोई जिम्मेदारों को सोचे। जिम्मेदार खत्म हो जाएगा तो मुल्क खत्म हो जाएगा। चलें जी लियाकत भाई, बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती टाइम से टाइम दी जी, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफिज़। ओके जी।